पापा, मेरे पापा बना रहे हैं गर्मा गर्म फ्रेंच फ्राई, यमी। और क्या क्या, ये है मूंग की दाल का हलवे का। ओ आवाज आई, आवाज आई कड़क कड़क की। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। यहाँ बन रहा है गर्मा गर्म मूंग की दाल का हलवा, पापा बना रहे हैं जो हमारे लिए। बना रहे हैं मेरे पापा यानी यतिका के नाना हमारे आने की खुशी में। हम पहुंच गए हैं नानी के घर यानी यतिका की नानी के घर, क्योंकि कल होने वाली है पूजा। बाबू हो गया है 1.25 महीने का। मेरे पापा ने बहुत ही टेस्टी और जबरदस्त बना दिया है मूंग की दाल का हलवा हमारे आने की खुशी में। पर मैं कभी नहीं बना सकती क्योंकि बहुत मेहनत है यार इसमें। ये है हमारा डुगू। हम आए हुए डुगू की छोटी सी पूजा में जो है कल होने वाली। गाइस, मैं आपको बता दूं, कल है बाबू का नामकरण होने वाला, इसीलिए रखी गई है छोटी सी पूजा घर में। पापा ने बना लिया है मूंग की दाल का हलवा। वाओ पापा, बड़ा अच्छा बनाए। तो पापा मुझे भी सिखाओगे हलवा बनाना? यहाँ यतिका लगा रही है नानी को नेल पेंट, बड़ी खुशी से। उसे बहुत पसंद है नेल पेंट लगाना और खुद के भी लगाना। नानी और नाती मिलके कर रही हैं कल के छोटे से फंक्शन की तैयारी जोरों शोरों से। अच्छी लगा रही है भाई यतिका तो नेल पेंट। अब हो गया है संडे, संडे की सुबह का समय और आज है पूर्णमासी, जब है बाबू की छोटी सी पूजा जिसमें पापा ने बना दी है यमी यमी खीर पूजा के लिए। डुगू आज हो गया है 1.25 महीने का। ये डुगू, ये है डुगू के डैडी, ये है शैतान बॉय। और ये है नानू, नानू आज पंडित लग रहे हैं। नमस्ते कर दो पापा। ओम नमस्ते। ये है मेरी प्यारी और ब्यूटीफुल दो भाभियां। यहाँ आ गए हैं हमारे पंडित जी छोटी सी हवन पूजा के लिए। और ये है हमारा प्यारा डुगू जो हो गया है रेडी पूजा के लिए। कभी कभी मैं भी ब्लॉग्स में वही दिखी जाती हूँ। ये है हमारी प्यारी सी क्यूटी पाई। ली अक्षर से बच्चे का नाम, भाई ली अक्षर से नाम निकला है, ली अक्षर से डुग्गू का। दिव्यांश रख ले, दिव्यांश। घर में हवन पूजा जो रखवाई गई थी हो गई है पूरी तरह से कंप्लीट। कुछ रीति रिवाज है अब उन्हें पूरा किए जा रहा है।
गाइज, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो और देखिए भाभी मेहंदी लगा रही है छोटे बच्चों को। क्या बाबू, क्या बोल रहे हो, मुझे बताना क्या कह रहे हो। मेहंदी लगा रही है। क्या कह रही है? मेहंदी लगा रही है। बाय बाय गाइज, बाय बाय।